गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं हूं आपका सुखमनजोत सिंह और आज मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आया हूं जो कि हम जियो रिंगटोन को कैसे डीएक्टिवेट करें। इसके लिए मुझे बहुत से दूसरी आईडी पर कमेंट आ रहे थे कि यदि मैंने एक नया चैनल बनाया है, आप इसको भी उसी के जैसा प्यार देते रहें और सब्सक्राइब करते रहें। आज मैं आपको बताऊंगा कि जियो रिंगटोन को कैसे डीएक्टिवेट करें। पहले आपको खोलना होगा ये मैसेज बॉक्स। तभी आपको ये नापना होगा और इसमें नंबर डालना होगा 5 6 7 8 9 और आपने यदि नंबर डाल दिया तो एंटर मैसेज पर लिखना होगा STOP और स्टॉप सभी लेटर्स बिग कैपिटल लेटर्स में होने चाहिए। और यदि आप सेंड करते हैं तो आपको एक मैसेज आएगा जिसमें आपको रिप्लाई करना होगा एक लिखकर। और यदि आपने एक लिख दिया और आपका जियो रिंगटोन डीएक्टिवेट हो जाएगा तो धन्यवाद। आप हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करते रहें। धन्यवाद।